यह लड़का कार से उतरता है और लड़का जाता है। तभी वह सारी लड़कियां लड़का को देखकर दौड़ते हुए पास जाती हैं। तो बॉडीगार्ड सारी लड़कियों को लड़का के पास जाने से रोक देते हैं। क्या यह सारी लड़कियां मुझसे मिलने के लिए आई हैं? वह कहती है कि बेटा, मैं तुम्हारे लिए ये सारी लड़कियां को बुलाई हूँ। इसमें बहुत सुंदर सुंदर लड़कियां हैं, जो तुम्हें पसंद होगी मैं उसी से तुम्हारा शादी करूंगी। वह कहता है कि मैं अभी शादी नहीं करूंगा। वह कहती है कि तुम अभी शादी नहीं करोगे तो कब शादी करोगे? जब तुम बूढ़ा हो जाओगे तब शादी करोगे। वह लड़का को बहुत समझती है। तो लड़का कहता है कि मुझे अभी शादी के मामले में नहीं पड़ना है। तभी वह कहती है कि तुम शादी नहीं करोगे तो मुझे खाना बनाने में बहुत दिक्कत होता है। वह छोटी बच्ची आकर देखती है कि यहाँ पर बोतल पड़ा हुआ है, तो बोतल को उठाने के लिए जाती है। तभी पैर फिसल जाता है तो गिर जाती है। तभी लड़का उठा देता है और माला को देखकर कहता है कि मैं यह माला तो अपनी गर्लफ्रेंड को गिफ्ट में दिया था।